हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल HVAC भाई सत्या में। और दोस्तों इस बार वीडियो थोड़ी सी लेट हो गई है, उसके लिए सॉरी। बिकॉज मैं दीपावली पे तो घर गया हुआ था और उसके बाद फिर संडे नहीं आया, तो विदाउट संडे के टाइम मिलता नहीं है, तो इस वजह से वीडियो थोड़ी सी लेट हो गई थी। पर अब कंटिन्यू वीडियो आती रहेंगी। साथ ही बता दूं कि बीच में जो एक दो वीडियो विदाउट HVAC थी वो इस वजह से थी बिकॉज चैनल मेरा मोनेटाइज हुआ था अभी और वीडियो HVAC की बनाने का टाइम नहीं मिल रहा था, तो इस वजह से मैंने अदर वीडियो बना करके उस पर डाल दी थी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब कंटिन्यू वीडियो आपको HVAC। क्वेश्चन किसी ने कमेंट में पूछा था कि सर NRV क्या होती है। तो NRV में आपको बता दूं, NRV की फुल फॉर्म होती है नॉट रिटर्न वाल्व। और ये जो होता है पंप जो होती है अपनी प्राइमरी सेकेंडरी या कंडेंसर पंप, उसके जो आउटलेट में लगा होता है, तो जैसे ही पंप प्रेशर से पानी को सेंड करती है तो ये ऑटोमेटिक खुल जाता है ऊपर के लिए और पानी ऊपर जाने लगता है। जैसे ही आपकी पंप बंद होगी तो ये उधर से रिटर्न पानी को नहीं, यानी कि वाटर को रिटर्न नहीं आने देता है पंप में दोबारा से, तो इसे बोलते हैं नॉट रिटर्न वाल्व। एक इसी से रिलेटेड और है कि स्टेनर क्या होता है। तो स्टेनर में आपके लिए बता दूं, स्टेनर इस पंप के इनलेट में लगा होता है। इनलेट जो लाइन होती है किसी भी पंप की इक्विपमेंट की, तो उसमें लगा देते हैं स्टेनर। स्टेनर क्या करता है, उसमें कोई भी कचड़े को जाने से रोकता है, कोई कंकड़ पत्थर हो गया, कोई अदर बहुत सारी चीजें हो गई, यानी कि सिर्फ शुद्ध पानी को ही उसमें जाने देता है, प्योर वाटर को। एक भाई का क्वेश्चन था कि सर CFM कैसे मापते हैं और किस मीटर से मापते हैं, उसका बताइए। तो CFM मापने का जो मीटर होता है उसे एनेमोमीटर बोलते हैं। और वो मीटर जो होता है उसके आगे एक रीड के जुड़ा हुआ एक ब्लोअर होता है, जिस ब्लोअर को कि हम फिल्टर के आगे रखते हैं। तो वो फिल्टर के आगे जैसे हम रखते हैं तो उससे हमें फिल्टर पे 5 जगह उसे लेना होता है, फिर उसे ऐड करना होता है और उसे एनेमोमीटर बोलते हैं, जिससे कि CFM को कैलकुलेट कैसे करते हैं ये मैं आपको किसी और वीडियो में बता दूंगा, क्योंकि उसका थोड़ा सा लंबा प्रोसेस है। एक भाई का क्वेश्चन था कि सर हॉट वाटर जनरेटर क्या होता है। तो हॉट वाटर जनरेटर आप एक चिलर की तरह ही समझ सकते हैं। चिलर जैसे वाटर को चिल्ड करता है, ठंडा करता है, उसी तरह से हॉट वाटर जनरेटर वाटर को गर्म करता है, हॉट करता है। क्योंकि जैसे कि कोई भी बिल्डिंग होती है तो हम ठंडा करने के लिए चिलर लगाते हैं बिल्डिंग में, वहीं पर हम पानी को गर्म करने के लिए हॉट वाटर जनरेटर भी लगाते हैं। वैसे तो जरूरत कभी पड़ती नहीं है क्योंकि इतनी ठंड हमारे यहाँ पर है ही नहीं, पर फिर भी ज्यादातर साइट्स पे ये लगे रहते हैं हॉट वाटर जनरेटर। इसके अंदर वही कंडेंसर वाला सारा फंक्शन होता है और ये हीटर जो होता है इसमें वो वाटर को करता है गर्म और फिर वो वाटर जाता है अपना। एक क्वेश्चन मैं आपको और बता दूं जो कि बहुत ज्यादा पूछा जाता है कि टोटल ट्रबल शूटिंग इन चिलर प्लांट, कि क्या क्या ट्रबल शूटिंग चिलर प्लांट में आती है। तो फ्रेंड्स मैं बता दूं कि आजकल चिलर में इतनी सेफ्टी लगी होती है कि जैसे भी कोई ट्रबल शूट होगा तो वो शट डाउन हो जाएगा, आपको उससे कोई भी नुकसान नहीं होगा। लेकिन ट्रबल शूट क्या क्या आती है ये मैं आपको बता दे रहा हूं। जैसे कि हाई प्रेशर का आएगा, सबसे पहले तो वो शट डाउन हो जाएगा चिलर जैसे ही कोई ट्रबल आएगा। फिर उसके बाद आप डिस्प्ले जो होती है उसकी चिलर की, उसकी नोटिफिकेशन पढ़ सकते हो, उसमें देख सकते हो कि वो किस वजह से हुई है। तो हाई प्रेशर का आता है, हाई टेम्परेचर का आ जाता है, और सप्लाई या पंप बंद होती है उसका तो आता ही है। फ्लो स्विच बंद हो जाता है उसका भी होता है, और हाई टेम्परेचर जा रहा होता है उसका भी होता है। और जैसे कि चिलर प्लांट की सेफ्टी में आपको बता दूं क्या क्या होती है कि एंटी फ्रीजर होता है, ऑयल सेपरेटर होता है, वाटर फ्लो स्विच होता है और ओवरलोड प्रोटेक्टर होता है। तो ये जो सेफ्टी होती है, जब ये सेफ्टी किसी वजह से फेल हो रही होती है या फिर सेफ्टी काम कर रही होती है, आपके चिलर में कोई कमी आ रही होती है, तो शटडाउन होता है और इस तरह के ट्रबल शूट आते हैं। तो इससे उसमें होता कुछ नहीं है, नुकसान कुछ नहीं होगा आपके चिलर में, बिकॉज सेफ्टी इसीलिए लगाई जाती है कि कोई नुकसान ना हो। प्रेशर रिलीफ वाल्व हो गया, PRV जिसे बोलते हैं,
तो ये क्या करते हैं, शट डाउन कर देते हैं और कहते हैं कि क्वेश्चन हमेशा आप पूछते रहते हो कि अगर चिलर शट डाउन होगा तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको उसका नोटिफिकेशन पढ़िए कि किस वजह से चिलर बंद हुआ है। कई जगह इस टाइप के चिलर होते हैं शायद कि उनमें नोटिफिकेशन नहीं आता होगा, तो आप फिर फाइंड कीजिएगा। सबसे पहले मोटी मोटी चीज देख लीजिएगा कि जैसे कि सप्लाई है कि नहीं है, फिर उसके बाद पंप देख लीजिए पंप है कि नहीं, फिर अपने वॉल्व चेक कर लीजिएगा, उसके बाद कूलिंग टावर चेक कर लीजिएगा, फैन चेक कर लीजिएगा और कूलिंग टावर का वाटर चेक कर लीजिएगा। उसके बाद हाई प्रेशर का जब आ रहा होता है तो कई बार क्या होता है कि चिलर में गैस कम होती है, इसकी वजह से भी आता है, या कूलिंग टावर का फैन नहीं चल रहा हो, पानी उसका गर्म रह रहा हो, यानी कि पूर्ति नहीं हो रही है आपके पानी की, जो मेकअप वाटर आप सॉफ्ट वाटर उसमें यूज करते हो, मिलाते हो उसमें। उसके अलावा हार्डनेस, टीडीएस और पीएच, ये भी बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है, इसकी वजह से भी हाई प्रेशर का अलार्म आ जाए। बिल्कुल फ्रेशर है वो क्वेश्चन हमेशा पूछते रहते हैं कि सर चिलर स्टार्ट करना है तो सबसे पहले क्या क्या देखेंगे, कैसे चिलर को स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने के लिए आपको क्या देखना होगा, सबसे पहले आप अपने कूलिंग टावर में वाटर देख लीजिएगा। कूलिंग टावर में वाटर है तो कूलिंग टावर के वॉल्व खुले होने चाहिए, जिस कूलिंग टावर को आपको यूज करना है कूलिंग टावर के वॉल्व खुले होने चाहिए आपके। उसके बाद आपका जो चिलर चलाना है उसके वॉल्व खुले होने चाहिए, जो पंप आपको यूज करना है उस पंप के वॉल्व खुले होने चाहिए। उसके बाद अपनी सप्लाई चेक कर लो, फैन सबसे पहले कूलिंग टावर का चला के देख लो कि फैन चल रहा है कि नहीं चल रहा है। ये सारी चीजें ओके हैं। उसके बाद आपको प्राइमरी पंप चलानी है, कंडेंसर पंप चलानी है, सेकेंडरी पंप चलानी है, और उसके बाद अपना सेट पॉइंट चेक कर लेना है, चिलर का कितना सेट पॉइंट है, कितना आपका लोड है। उसके बाद अपना एम्पियर वोल्टेज, सारी चीजें पहले कंफर्म करके उसके बाद आपको चिलर ऑपरेट करना है। चिलर ऑपरेट करने के बाद फिर आप उसे उसकी रीडिंग और पैरामीटर्स चेक करने हैं कि क्या वो पर ना जॉब वाली वीडियो ज्यादा वायरल हो रही है, तो ज्यादातर लोग जो है जॉब के लिए आ रहे हैं कि जॉब से रिलेटेड कुछ बताओ, या कुछ लोग तो यही पूछने लगते हैं कि सर ये एचवीएसी की जॉब कैसे लगती है। तो उनके लिए मैं बता दूं, आप एचवीएसी की जॉब के लिए आप आईटीआई, डिप्लोमा, बीटेक, या तो आज छोटे छोटे डिप्लोमा भी हो रहे हैं 4-5 मंथ के, ऐसा कोई डिप्लोमा कर लीजिए अगर आपको जल्दी जॉब चाहिए तो। एचवीएसी से ही करना अगर एचवीएसी की जॉब चाहिए तो। और उसके बाद आपको कहीं भी गुड़गांव, दिल्ली, नोएडा, मुंबई, अहमदाबाद, हैदराबाद या विदेश में भी कहीं भी आपको जॉब बड़ी आसानी से मिल जाएगी, जो कि फ्रेशर में, हेल्पर में आप लग जाओगे, उसके बाद बढ़ते रहोगे। इस तरह से आपको जॉब मिल जाती है।